ਪਹੁੰਚਣਾ ਬੇहद ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਪਰ ਕਿਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਖਬਰ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਅੱਜ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਮਮਤਾ ਦੀਦੀ ਦੀ ਜੋ ਕਿ ਬੰਗਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਦਿੱਲੀ ਪਹੁੰਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਰ ਕਿਵੇਂ ਪਹੁੰਚੇਗੀ ਮਮਤਾ ਬਨਰਜੀ ਦਿੱਲੀ ਇਸ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਐਫਸੀਆਈ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਘੇਰੇ ਕੇਂਦਰ ਨੂੰ ਜਮ ਕੇ ਕੋਸਿਆ ਕੀ ਕੁਝ ਕਿਹਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਅੱਜ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੇਰਿਆ ਹੈ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਵੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੇ ਅੱਜ ਨਾਲ ਹੀ ਲਪੇਟ ਲਿਆ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਝੂਠੀ ਸੌਂ ਖਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਹੱਥ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਕਿਵੇਂ ਸੌਂਪ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖੀ ਹੈ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਆਖਿਰ ਕਿਉਂ ਲਿਖੀ ਹੈ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਚਿੱਠੀ ਇਸ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਫੈਕਟਰੀ ਦੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦਾ ਲੈਂਟਰ ਅੱਜ ਡਿੱਗ ਪਿਆ 40 ਮਜ਼ਦੂਰ ਉਸ ਲੈਂਟਰ ਦੇ ਥੱਲੇ ਦੱਬ ਗਏ ਹਾਲਾਂਕਿ 37 ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਲਿਆ ਗਿਆ 3 ਦੀ ਮੌਤ ਦੀ ਖਬਰ ਵੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਅਪਡੇਟ ਵੀ ਇਸ ਪੂਰੇ ਮਾਮਲੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਜਸ ਟੀਵੀ ਦਾ ਪ੍ਰਾਈਮ ਟਾਈਮ ਸ਼ੋਅ ਖਬਰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਮੈਂ ਹਾਂ ਨੀਲਮ ਸੈਣੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮਮਤਾ ਬਨਰਜੀ ਤੋਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮਮਤਾ ਬਨਰਜੀ ਵੀ ਹੁਣ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਰਾਸਤੇ ਤੇ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਬੀਜੇਪੀ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਬੰਗਾਲ ਦੀ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਕਾਬਜ਼ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਦਾਂ ਹੀ ਮਮਤਾ ਦੀਦੀ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਵੀ ਬੰਗਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿੱਧਾ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਹੈ ਚੋਣ ਰੈਲੀ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਨ ਪਹੁੰਚੀ ਸੀ ਮਮਤਾ ਦੀਦੀ ਆਪਣੇ ਪੈਰ ਦੀ ਸੱਟ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਬੰਗਾਲ ਦੀ ਰਾਇਲ ਟਾਈਗਰ ਹੈ ਟਾਈਗਰ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਟਾਈਗਰਸ ਹੈ ਇੱਕ ਪੈਰ ਨਾਲ ਉਹ ਬੰਗਾਲ ਵੀ ਜਿੱਤੇਗੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਪੈਰ ਠੀਕ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਿੱਲੀ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬੰਗਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਜਰਾਤੀਆਂ ਦਾ ਰਾਜ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ ਇੱਥੇ ਸਿਰਫ ਬੰਗਾਲੀ ਹੀ ਰਾਜ ਕਰਨਗੇ किसान एकता मोर्चा ने सद्दा दिता सी कि 5 अप्रैल यानी कि आज पूरे देश दे विच एफसीआई दफ्तर सामने धरने दिते जाणगे कारण सी एफसीआई दा नवा फरमान जो कि किसानों दे खाते च फसल दी सीधी पेमेंट नू लैके जारी होया सी ऑर्डर दे विच कहा गया सी कि किसानों नू अपनियां जमीनां दा ब्यौरा देना पैणा है ताही उन्हां दी फसल खरीदी जावेगी इसी गल दा विरोध किसान कर रहे ने इसी करके अज एफसीआई दे दफ्तर घेरे गए धरने दिते गए पंजाब दे विच मानसा गुरदासपुर श्री फतेहगढ़ साहब अमृतसर समेत तमाम एफसीआई दफ्तरां नू घेरिया गया इस ऑर्डर दे पिछे सरकार दी काली नीयत ते सवाल चुके गए अते इस ऑर्डर नू किसानां नू परेशान करन दी इक साजिश दस्या गया किसानों के विरोध का एक दूजा कारण भी है वो ये है कि एफसीआई कारण ही मजदूरों और गरीबों को अनाज मिलता है सरकार जिस तरीके के नाल खेती कानून लागू करना चाहती है उहदे नाल एफसीआई बंद हो जाएंगे तो फिर गरीबों का गुजारा किवें होगा जो एफसीआई तो मिलने वाले अनाज के सहारे अपना ढिड भरते हैं अज असी संयुक्त किसान मोर्चे के सदे ते सारे भारत के 700 कुछ जिलों के एफसीआई दफ्तरां दा मुकम्मल तौर ते घराओ कीता होया वा तां कि साडी खरीद जिहड़ी आ एफसीआई बहाने बना के खत्म करन जा रही आ जिहदे नाल साडे मतलब किसानी जिनसां दी जिहड़ी आ रुलण दी संभावना पूरी पक्की आ किसानां नूं रेट नहीं मिलना जिहड़े साडे मजदूर 2 रुपये किलो राशन लै के अपना गुजारा करदे सी उहनां नूं इह राशन नहीं मिलना मुकम्मल तौर ते ठप्प हो जाणा एफसीआई नूं खत्म करके तो प्राइवेट हाथों के उन्होंने देना चाहती है जिरा असी यदा सख्त विरोध करते हैं ये देखो जी साड़ी सरकार दे नाल इस गल की जद्दोजहद चल रही है कि सरकार जी एफसीआई बाहर रखे क्योंकि सरकार आने वाले समय के जिवें पंजाब एग्रो एफसीआई आ ये सारिया खत्म कर जा रही है क्योंकि जे जिन्हें शर्त रखी हुई ने इनिया शर्त किसान को पूरिया नहीं हो सकती तो आ जमाबंदी वाला जोड़ा वा बार्डर के उत्ते बेनामी जमीन ने जोड़े किसान वाह रहे हैं ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਬਣ ਜਾਊਗਾ ਗੱਲ ਛੱਤਾਂ ਇਹ ਜਿੰਨੀਆਂ ਛੱਤਾਂ ਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਐਫਸੀਆਈ ਦਫ਼ਤਰ ਘੇਰੇ ਤੇ ਅਕਾਲੀਆਂ ਨੇ ਕੈਪਟਨ ਸਰਕਾਰ ਸੂਬੇ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਕਾਲੀਆਂ ਨੇ ਕਾਂਗਰਸ ਖਿਲਾਫ਼ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤੇ ਨਾਅਰੇਬਾਜ਼ੀ ਕੀਤੀ ਗੁਟਕਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੌਂ ਖਾ ਕੇ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਫਸ ਗਏ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਕਾਲੀ ਆਗੂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਝੂਠ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੈਪਟਨ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਘੇਰ ਰਹੇ ਨੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਕੈਪਟਨ ਸਰਕਾਰ ਸਿਰਫ ਝੂਠ ਅਤੇ ਲਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਅੱਜ ਬੜੇ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਗੱਲ ਬਾਰੇ ਸੋਚ ਰਹੇ ਨੇ ਅੱਜ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਹਰ ਰੈਲੀ 'ਚ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ 'ਚ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਜਵਾਬ ਮੰਗ ਰਹੇ ਆ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਕੋਲੋਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕੀ ਸੀ ਤੇ ਕੀਤਾ ਕੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਸੰਦਰਭ ਵਿੱਚ ਹੀ ਅੱਜ ਇਹ ਸੰਕੇਤਕ ਧਰਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਜੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਐਮਸੀ ਚੋਣ ਲੜੇ ਸੀ ਕੋਈ ਜਿੱਤਿਆ ਸੀ ਕੋਈ ਹਾਰਿਆ ਸੀ ਔਰ ਅੱਜ ਇਹਨੂੰ ਸੰਕੇਤਕ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਹਰ ਵਾਢੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਪੈ ਗਈਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਉਸ
पार्टी दे प्रतिक्रम नूं यार करन वास्ते अज अहीं इत्थे इकट्ठे होए आ। सुखबीर बादल पूरे पंजाब च रैलियां कर रहे ने। बेसिकली गल यह है कि वह 2022 दीयां चोणां नूं लैके तैयारी कर रहे ने। भुलथ विखे अज अकाली दल की रैली सी। कैप्टन अमरिंदर सिंह नूं सुखबीर बादल ने खूब भंडिया। बादल साहब ने कहा कि कांग्रेस ने ते कैप्टन ने चार सालां च कीता की है। गुटका साहब की झूठी सौ खाण की गल ते सुखबीर बादल ने कहा कि जो इंसान रब की झूठी सौ खा लवे उस तो ज़्यादा घटिया कोई हो ही नहीं सकता। सुखबीर बादल लोगों नूं दस रहे सी कि पंजाब अते पंजाबीयत की भलाई लई श्रोमणी अकाली दल का सत्ता च आना बेहद जरूरी है। मतलब यह है कि वह अपील कर रहे थे कि इस बार कैप्टन दी कांग्रेस नूं नहीं बल्कि श्रोमणी अकाली दल नूं वोट दिती जावे। सुखबीर बादल दीआं गल्लां तुसीं वी सुनो। एयरपोर्ट्स दा प्रकाश सिंह बादल बनाउण, सड़कां दा प्रकाश सिंह बादल करन, बिजली दा प्रकाश सिंह बादल पूरी करन, ते फिर कांग्रेस ने कीता की है? तुसीं सारे बैठे हो, सब पढ़े लिखे लोग हो, दुनिया देखी है, मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री जे चंगा होए तो सूबे ते देश नूं तरक्की करा दिंदा, जे माड़ा होए 5 साल बर्बाद भी करा दिंदा है। थोड़े सामने अब 5 साल पहले, 4 साल पहले कैप्टन मुख्यमंत्री बनाता, 4 साल बर्बाद हो गए अपने। मैं ऐ नहीं कह रहा सियासी लीडर का, तुसीं सोचदे हो कि सुखबीर ने कहना कहना है, मैं दिलों कह रहा जे इन्हे चंगा काम किया हुंदा मैं आप कहना सी इन्हें आ काम किया, वड्डा पाप उन्हें किया। देखो जेड़ा बंदा रब तो नहीं डरदा, परमात्मा की झूठी सौं खा के मुकर सकदा है, वह तो घटिया इंसान कोई नहीं हो सकता। पंजाब की तरक्की वास्ते, पंजाब विच अमन शांति कायम करने वास्ते, पंजाबियों की चढ़ती कला वास्ते बहुत जरूरी है श्रोमणी अकाली दल तकड़ा रहे। लगता है बादल साहब अज झूठियां सौहां दा मुद्दा लैके ही घरों निकले सी। कैप्टन अमरिंदर नूं तां सुखबीर बादल ने लंबे हत्थी ले आई, नाल ही नाल उन्होंने भगवंत मान नूं भी रगड़ा लगा दिता। बरनाला विखे 2019 च भगवंत मान ने स्टेज तों सौ खाई सी कि वह शराब नहीं पीणगे, पर भगवंत मान ने शराब नहीं छड्डी अते हुण भी वह रोज़ शराब पीते ने। यह असीं नहीं कह रहे, यह सुखबीर बादल ने कहा। उन्होंने लोगों नूं पुछया कि क्या अजिहे किसी इंसान दे हाथ तुसीं पंजाब दी जिम्मेवारी सौंप सकते हो? आ जिहड़ी आम आदमी पार्टी है केजरीवाल, की इहदा दर्द है अपने? की भगवंत मान पंजाब दी अगवाई कर सकता है? आई भगवंत मान जिहड़ा डक के शराब के शराब पी के गुरु घर वड़ सकता है, शराब पी के वह किसी की सत्कार कर सकता है? जिवें कैप्टन ने गुटका साहब की सौं खाधी, भगवंत मान ने संगरूर अपनी मां नूं स्टेज ते खड़ा करके अपनी मां दे सिर ते हाथ रख के कहा कि अज तो बाद मैं शराब छड़ती। अगले उहदे हफ्ते बाद ही पार्लीमेंट शराब दा डक के आया, हुण भी पींदा। जिहड़ी मां दी झूठी सौं खा सकदे की लोग पंजाब दी कोई कर सकदे है? मैं पंजाब कैप्टन साहब ने किसानों नूं कणक दी फसल दा दाना दाना खरीदण दी गल तक कह दित्ती है, किसानों नूं भरोसा भी दे दित्ता है, पर इह गल कैप्टन साहब लई हुण परेशानी दा सबब बन गई है। मुख्यमंत्री इन्ने परेशान ने कि उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी नूं चिट्ठी तक लिख दित्ती है। इस चिट्ठी दे विच लिखिया गया है इस तो पहलां कि किसानों दीआं फसलां दी खरीद दे पैसे नूं लैके पंजाब च स्थिति कंट्रोल तों बाहर हो जावे, मैं तुहाडे नाल मिलना चाहुंदा अते सब कुछ साफ साफ समझाना चाहुंदा हां। चिट्ठी दे विच इह वी कहा गया है कि केंद्र नूं किसानां आड़तियां अते लेबर तों सलाह कीते बिना अजिहा एक तरफा फैसला नहीं लेना चाहिए। हालांकि कैप्टन साहब की यह कोई पहली चिट्ठी नहीं है, इस तो पहला भी एक चिट्ठी वह प्रधानमंत्री नूं लिख चुके ने, मिलन का समा भी मंग चुके ने, पर ना तो उन्होंने चिट्ठी का कोई जवाब मिले है अते ना ही मिलन का समा। कैप्टन साहब की परेशानी का कारण हुण यह है कि उन्होंने सारी फसल खरीदण की गल तां कह दित्ती है, पर फसल की अदायगी कित्थों होगी? इन्ने पैसे कैप्टन सरकार कित्थों लैके आऊगी? दूसरी गल, यह फसल FCI तो बिना स्टोर कित्थे करेगी कैप्टन सरकार? हुण देखते हैं कि कैप्टन साहब की परेशानी प्रधानमंत्री नूं समझ आउंदी है कि नहीं। लुधियाणा दे विच एक 3 मंजिला फैक्टरी का लेंटर अज डिग गया। हादसे दे विच काम कर रहे 40 मजदूर मलबे च दब गए, इन्हां विचों 34 नूं बाहर कढ लिया गया। 3 मजदूरों ने
दम तोड़ दिता। NDRF की टीम मलबे हेठां दबे मजदूरां नूं कढ़न लई काम कर रही है। मुकुंद सिंह नगर च जसमेल सिंह एंड संस नाम की एक फैक्ट्री है जिसकी तीसरी मंजिल का लेंटर चुकन का काम चल रहा है। उसी वक्त यह हादसा वापरिया। हादसे तो बाद लुधियाना के डिप्टी कमिश्नर वरिंदर कुमार शर्मा भी मौके पर पहुंचे। जांच की गल भी उन्होंने कही, पर इस हादसे ने कमर्शियल बिल्डिंग की उसारी नाल जुड़े कई सवाल खड़े किए हैं कि कंस्ट्रक्शन मौके सुरक्षा पहलुओं का ख्याल क्यों नहीं रखा जाता। प्रशासन अते सरकार आखिर हादसों तो बाद क्यों जागती है। यह पहला मामला तो बिल्कुल नहीं है, पर इस तरीके दीयां घटनावां तो बाद जांच के ऑर्डर तो इदा पास किए जाते हैं जिमें बस हुण इस तो बाद कोई हादसा होण ही नहीं दिता जाएगा। थोड़े दिन बाद जांच का भूत भी ठंडे बस्ते च पै जांदा है। दुख सिर्फ इस गल का है कि अजिहे हादसों के जान गवाउण वाले ज़्यादातर मजदूर होंदे ने जिन्हां की जान की कीमत ना तो बिल्डर नूं है, ना ही इस नाल मालिक नूं कोई फर्क पैंदा है, ना ही प्रशासन नूं अते ना ही सरकार नूं। लुधियाना शहर दे विच डाबा ग्यासपुरा एरिया ते काफ़ी संघनी जिहड़ी हैगी है फैक्ट्रीज और इंडस्ट्रियल एरिया। सवेरे 9:50 ते वेरी अनफॉर्चुनेट मंदभागा है कि एक पुरानी फैक्ट्री जो कि ऑटो पार्ट्स की है उहदा जिहड़ा लेंटर है उहदी चौथी मंजिल उहनूं चुकण की कोशिश की जा रही थी। फैक्ट्री के अंदर जिहड़ी लेबर है वो लेंटर नूं चुकण वाली लेबर सी, लगभग 40 बंदे कहा जाता अंदर सीगे, जिन्हां दे विच्चों हुण तक 37 नूं बाहर कढ़िया जा चुक्या। तिन्नां दा इह खदशा है कि अंदर अजे भी फसे हो सकदे आ, तिन्न कोई पक्का नंबर नहीं, 3, 4, 5 भी हो सकदे ने। जिहड़े 37 नूं बाहर कढ़िया गया उहनां चों 3 दी हुण तक मौत हो चुकी है। डिजास्टर दे विच फर्स्ट प्रायोरिटी जिहड़ी है जाना बचाउणा, बाकी जिस दे भी किसी की गलती होएगी CP साहब खड़े ने, सरकार वल्लों कोई जानकारी नहीं है, लॉ पोजीशन जिहड़ी हैगी उह दस्सांगे, जो भी किसी की गलती है उसते कार्रवाई सरकार वल्लों। महाराष्ट्र की सियासत दे विच साबका पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह दे खुलासे ने भूंचाल लियांदा होया है। इसी भूंचाल दे विच फसे महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने अज अपना अस्तीफा दे दिता है। राजपाल की थां उन्होंने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे नूं अपना अस्तीफा सौंपया है। अनिल देशमुख NCP कोटे तो गृह मंत्री सन। साबका पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह ने दोष लगाए से कि अनिल देशमुख ने API सचिन वजे नूं 100 करोड़ की वसूली का टारगेट दिता सी। बॉम्बे हाई कोर्ट ने इस पूरे मामले दे विच अज CBI जांच दे ऑर्डर दिते ने। इसी दरमियान एक खबर भी आ रही है कि दिलीप वलसे पाटिल नूं अनिल देशमुख दी थां गृह विभाग की जिम्मेवारी सौंपी जा सकती है। कोरोना के वध रहे मामलों नूं लैके सरकार ने नाइट करफ्यू लगाया है। बार बार हिदायतां जारी कीतियां जा रही ने, स्कूल्स भी बंद ने, पर चोण रैलियां धड़ल्ले नाल हो रही ने, मेले भी हो रहे हैं। स्कूल खोले जाने की मांग को लेकर सरकार खिलाफ लगातार प्रदर्शन हो रहे थे, जिस तो बाद शिक्षा मंत्री विजेंद्र सिंगला ने कहा है कि 8 अप्रैल को मीटिंग होगी जिस दे विच स्कूल खोलने को लेकर सारे पॉइंट्स पर गलबात की जाएगी। पर प्राइवेट स्कूल वालों को इस 8 अप्रैल की मीटिंग तो कोई मतलब नहीं है। उन्होंने ऐलान किया है कि 12 अप्रैल तो वो अपने स्कूल फिर खोलणगे। प्राइवेट स्कूल एसोसीएशन की एक मीटिंग हुई है, इस मीटिंग दे विच फैसला किया गया है। स्कूल प्रबंधकों का कहना है कि कोरोना के नाम से सिर्फ स्कूलों को सरकार टारगेट कर रही है, बाकी शराब के ठेके खुले ने, सरकारी दफ्तर खुले ने, तमाम कारोबार भी खुले ने। प्राइवेट स्कूल एसोसीएशन की मीटिंग दे विच किवें कैप्टन खिलाफ गुस्सा निकालिया गया, देखो तुसीं। मेरा सरकार तो यह सवाल है भी जिथे मैं स्कूल प्रबंधक हाँ उहदे नाल नाल मैं एक पेरेंट्स भी हाँ, मैनू अज की डेट सरकार माल च भी जाना अलाउ कर रही है, हर तरह की ट्रांसपोर्ट भीड़ भड़के जाना अलाउ कर रही है, ठेके से जाना अलाउ कर रही है, बार च जाना अलाउ कर रही है, कि मेरा बच्चा कल स्कूल ना जान करके सेफ रहूगा, इस गल की सरकार मैं कोई गरंटी दिंदी है। तो जो राजनीति अगे कॉलेजा यूनीवर्सिटी हो रही थी वह राजनीति पंजाब की हुण अज की डेट स्कूलों लैके आने की कोशिश की जा रही है, जिहड़ी एक बहुत ही माड़ू नीति है। जिहड़े भी इस रुजगार नाल लोकी जुड़े हुए ने उन्होंने एक मारन की निरी निरी आप कह सकते हैं भी कोशिश है। असीं समर्थन दिता है फैडरेशन ऑफ पंजाब ने जिहड़ा सद्दा दिता 12 तरीक नूं स्कूल खोलण दा, भी जे कल्ले स्कूल ही बंद रखे गए पंजाब सरकार वल्लों तां असीं पूरे पंजाब दे स्कूलां दे नाल बरनाले ज़िले दे स्कूल भी खोलांगे, क्योंकि मापे भी मंग कर रहे ने, बच्चों की पढ़ाई का नुकसान भी हो रहा है। इहदे लई असीं उस फैसले का समर्थन करन वास्ते जिथे इकट्ठे हुए हां, ते 12 तरीक नूं असीं
ਔਡ ਈਵਨ ਦੇ ਫਾਰਮੂਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਕੂਲ ਖੋਲ੍ਹਣ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਜੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਡੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਔਡ ਈਵਨ ਦੇ ਫਾਰਮੂਲੇ ਦੇ ਤਹਿਤ ਸਕੂਲ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਣਾ ਬਚਾਉਣ। ਸੜਕ ਹਾਦਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਨ ਗਵਾਉਣ ਵਾਲੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿੰਗਰ ਦਿਲਜਾਨ ਦਾ ਅੱਜ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੱਦੀ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਲੋਕ ਦਿਲਜਾਨ ਦੇ ਅੰਤਿਮ ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਲਈ ਉੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਸੀ। ਦਿਲਜਾਨ ਨੂੰ ਅੰਤਿਮ ਵਿਦਾਈ ਦੇਣ ਲਈ ਪੰਜਾਬੀ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਇੰਡਸਟਰੀ ਤੋਂ ਮਾਸਟਰ ਸਲੀਮ, ਸਚਿਨ ਅਹੂਜਾ ਸਮੇਤ ਕਈ ਚਿਹਰੇ ਪਹੁੰਚੇ ਸਨ। ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਕਾਰ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਲਜਾਨ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਗਵਾ ਲਈ ਸੀ। ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਵੱਧ ਰਹੇ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਵੈਕਸੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਕੱਲ੍ਹ ਯਾਨੀ ਕਿ 6 ਅਪ੍ਰੈਲ ਤੋਂ ਦਿੱਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਤ ਵੇਲੇ ਵੀ ਹੁਣ ਕੋਰੋਨਾ ਵੈਕਸੀਨ ਲਗਾਈ ਜਾਵੇਗੀ। ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਦੇ ਟੀਕਾਕਰਨ ਕੇਂਦਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 1/3 ਕੇਂਦਰ ਰੋਜ਼ ਰਾਤ ਨੂੰ 9 ਵਜੇ ਤੋਂ ਸਵੇਰੇ 9 ਵਜੇ ਤੱਕ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਦਿੱਲੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਰਕਾਰ ਨੇ PM ਨੂੰ ਇਸ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਇੱਕ ਚਿੱਠੀ ਵੀ ਲਿਖੀ ਹੈ। ਚਿੱਠੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਕੋਰੋਨਾ ਵੈਕਸੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਲਈ ਜੋ ਏਜ ਲਿਮਿਟ ਬਣਾਈ ਗਈ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਹਟਾ ਦਿਆ ਜਾਵੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੈਕਸੀਨ ਲਗਾਈ ਜਾਵੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਰੋਨਾ ਕੋਈ ਉਮਰ ਦੇਖ ਕੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਖਬਰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਵਿੱਚ ਫਿਲਹਾਲ ਇਹ ਨਹੀਂ। ਅਪਡੇਟਸ ਲਈ ਲਗਾਤਾਰ ਵੇਖਦੇ ਰਹੋ ਜਸ TV। ਸਾਡੀ ਖਬਰਾਂ ਉੱਤੇ ਆਪਣਾ ਫੀਡਬੈਕ ਜਾਂ ਫਿਰ ਰਾਏ ਦੇਣ ਲਈ ਕਮੈਂਟ ਸੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮੈਂਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ, ਪਰ YouTube 'ਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਸਾਡਾ ਚੈਨਲ। ਧੰਨਵਾਦ।